नमस्कार सुप्रभात आपुनी चाय आछे द मर्निंग शो मैं जयंत माधव गोस्वामी आजिरे पूरा महा अम्बुबासी मेला आरम्भ हल और यार लगे लगे ए मुहूर्त उत्थप थप हो उठिसे नीलाचल पहाड़ कामाख्या धाम बाकुरीत यह मुहूर्त उखल माखल परिवेश निशा 2:30 बिराली सेकेंडत प्रवृत्ति घटार पिछत आरम्भ हल महा अम्बुबासी मेला 26 जून पुवा 6 बजार पिछत भक्तर बाबे पुनर खुली दिया हब कामाख्या धाम द्वार अम्बुबासी उपलक्षे यह मुहूर्त आम देखाई उखल माखल तथा आध्यात्मिक परिवेशे बूर गई नीलाचल बुकले खोद बैसे देश विदेश भिन्न प्रानर साधु सन्यासर तंत्र मंत्रे चलिसे शक्तिर आराधना नीलाचल बुकुत एतिया देशी विदेशी बाबार अलौकिक चमक अम्बुबासीक लरक्षी प्रशासने कटकटिया निरापत्ता बेस्टनी गढ़ी तुलिसे पुवारे पुरा बीरदीप बात नोपा परिवेश कामाख्या धाम विभिन्न प्रानर पर अगणन भक्त भीड़ कर परिलक्षित হৈছে हजार हजार साधु सन्तय तप जपत व्यस्त হৈছে अलौकिकतार माया जालत बुर गैछे এই মুহূৰ্তত কামাখ্যা ধাম মা কামাখ্যার माया বিচাৰি দেশ বিদেশৰ বিভিন্ন প্ৰান্তৰ পৰা সাধু সন্তসকল আহিছে তেওঁলোকৰ বিশ্বাস 12 বছৰীয়া তপস্যাৰ বা সাধনাৰ যি ফল সেয়া 4 দিনতে অম্বুবাসী মেলাত লাভ কৰিব পৰা যায় সেই বিশ্বাস ৰাখি শক্তিৰ আৰাধনা কৰিবলৈ कामाख्या धाम उपस्थित है प्रति बसरे देश विदेश विभिन्न साधु सन्तय यू तर व्यतिक्रम हुआ ना इतिम्य आज पहला दिन अगणन भक्त भीड़ हुआ परिलक्षित कामाख्या धाम कटकटिया निरापत्ता बेस्टनी गढ़ी तोलाटा कंट्रोल रूम व्यवस्था करबाश सिसी केमेरा संस्थापन कर कंट्रोल रूम जरिए भक्तर गति विधि निरीक्षण जान बहन क्षेत्र केतब नीति निर्देशना जारी भक्त कामाख्या धाम वाहन निब नार्किंग व्यवस्था करूकिया स्थान फेरी कारर व्यवस्था करयोज्येष्ठ लोकर विशेषभवे सक्षम लोकर सूचारूरूपे जाते कामाख्या धाम अम्बुबासी मेला परचालित पारि तार सको प्रस्तुत सम्पूर्ण कर आखरा समूह साधु सन्त मुहूर्त व्यस्त तप जपत व्यस्त साधु सन्तल एकांश सन्यासी मुहूर्त व्यस्त यज्ञ सतीर्थ सांबादिक बलेन भट्टाचार्य सहित संयुक्त कामाख्या धाम बलेन अलौकिकतार मायजाल आध्यात्मिकतार अमिया सुरत यह मुहूर्त विलीन भक्त साधु कामाख्या धाम यह मुहूर्त परिवेश अपना जरिए दर्शक देखा बलेन হয় জয়ন্ত ইতিমধ্যে দেখুৱাইছো আমি শক্তিপীঠ মা কামাখ্যা ধামত কি ধৰণৰ আসলে ভক্তৰ সমাগম দেখুৱাইছো ইতিমধ্যে মহা অম্বুবাসীৰ প্ৰথমটো দিনত দেখিবলৈ পোৱা গৈছে যথেষ্ট সংখ্যক লোকৰ সমাগম দেখিবলৈ পোৱা গৈছে কামাখ্যাৰ তলৰ পৰা ওপৰলৈকে দেখিবলৈ পোৱা গৈছে দীঘলীয়া শাৰী দেখিব পোৱা গৈছে আৰু যিহেতুকে মহা অম্বুবাসী মেলাৰ এই বিশেষ সময়খিনিলৈ সকলোৱে অপেক্ষা কৰে বিশেষকৈ সাধু বাবা সন্তসকলে এই মুহূৰ্তত তেখেতসকলে অধীৰ অপেক্ষাৰে ৰৈ থকা সেই সময়খিনি হৈছে মহা অম্বুবাসী আৰু এই অম্বুবাসীৰ লগে লগে দেখিব পোৱা যায় তেখেতসকলে এফালে মা কামাখ্যা ধামৰ মূল দ্বাৰ বন্ধ হয় আৰু আন সমান্তৰালভাৱে শক্তিপীঠ কামাখ্যা ধামত নীলাচলত এই মুহূৰ্তত সাধু বাবা সকলে তেখেতসকলৰ টপ জপ আৰম্ভ কৰে আৰু তাৰে দৃশ্য এই মুহূৰ্তত দেখিবলৈ পোৱা গৈছে শক্তিপীঠ কামাখ্যা ধামৰ এই মুহূৰ্তত চৌদিশে যিফালে আচলতে চোৱা হয় সেইফালে দেখিবলৈ পোৱা হয় যে তাত এতিয়া হোমযজ্ঞ আৰাধনা চলিছে তাত মন্ত্ৰপাঠ চলিছে আৰু তাত আধ্যাত্মিক এক পৰিৱেশৰ মাজত এক বিলীন হোৱা পৰিৱেশ পৰিলক্ষিত হৈছে সকলোৱে আচলতে দেখিবলৈ পোৱা গৈছে বিভিন্ন প্ৰান্তৰ পৰা আহি একগোট সমবেত হোৱা এইসকল সাধু বাবা সন্ত তেখেতসকলে আচলতে এই মহা অম্বুবাসী মেলাৰ এই বিশেষ সময়খিনিৰ কাৰণে অধীৰ অপেক্ষাৰে ৰৈ থাকে আৰু যিহেতুকে মহা অম্বুবাসী মেলাৰ এই প্ৰথম দিনটোত আমি দেখুৱাইছিলোঁ যে প্ৰথম দিনাখনৰ কাৰ্যসূচীৰ পৰা তেখেতসকলে কি ধৰণৰ উপস্থিত হোৱাৰ পৰা তেখেতসকলৰ কাৰ্যসূচীসমূহ উল্লেখ কৰিছিলে আৰু ঠিক সেইদৰে আজি এই মুহূৰ্তত যদি আমি চাওঁ তেতিয়াহ'লে দেখিব পোৱা গৈছে এইসকল সাধু বাবা সন্ন্যাসীৰ এই মুহূৰ্তত ইয়াত হোম যজ্ঞ তপ জপ চলিছে আৰু তেখেতসকলে তেখেতসকলৰ যিখিনি আচলতে অসাধ্য সাধন কৰাৰ কাৰণে যিখিনি তেখেতসকলৰ কাম সেইখিনি চোৱা দেখিবলৈ পোৱা গৈছে যেনেই চাই তেনেই মাথোন এতিয়া শক্তিপীঠ নীলাচলত এতিয়া এইসকল সাধু বাবা সন্ন্যাসীৰ ভিৰ আৰু সকলোৱে এই মুহূৰ্তত অধীৰ অপেক্ষাৰে বাট চাই থকা এই সময়খিনি আৰু এই সময়খিনিতেই তেখেতসকলে আৰম্ভ কৰিছে ইতিমধ্যে তেখেতসকলৰ যিসমূহ মন্ত্ৰচৰণ যিখিনি তেখেতসকলৰ কাম কাজ সেইখিনি আগবঢ়াইছে গতিকে বিভিন্নজন বিবাহসকল আছে আমি কথা পাতিবলৈ চেষ্টা কৰিছোঁ এই মুহূৰ্তত আচলতে তেখেতসকলৰ পৰা দুআষাৰ কথা পাতিবলৈ চেষ্টা কৰিম এই মুহূৰ্তত
पाठ करने से आया। अम्बुबसी मेला से आज पहला दिन है और देखा है बहुत सारे लोग इधर से मौजूद है। इधर से लिखा है बाबा से टॉप जॉब भी शुरू हो जाएगा आज से। जय श्री महाकाल, ओम नमो नारायण, जय मां कामाख्या। आज पहला दिन है और आज सभी लोग यहां पर आके अपनी साधनाओं में बिल्कुल तल्लीन है और सभी लोग यहां पे अपने सुख शांति के लिए और सभी के लिए प्रे करते हैं। रात से यहां पे लोग परिसर में अखाड़ा और मंदिर कैंपस में बहुत सारे भक्त बैठे हुए हैं और आज का दिन बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि अभी जो तीन दिन का जो मजा है और तीन दिन का जो स्ट्रगल है सब लोगों के लिए, माँ का जब तक पट नहीं खुलता तब तक बहुत अमाननीय है, लेकिन अच्छा है। और सभी के लिए यहाँ पे जूना अखाड़ा और माता रानी का कैंपस जो है खुला है, सभी लोग यहाँ पे अपनी साधनाओं में, हमारे नागा साधु, हमारे किन्नर साधु, सभी लोग यहाँ पे मौजूद है। तीन दिन से हमारा जो पाठ पाठ करेंगे तो आज से क्या होगा? आज से हमारा गरबा होता है दिन भर, यहाँ जहाँ पे आप बैठे हैं यहाँ पे पूरी भजन संध्या होती है, हमारी परिक्रमा होती है, हमारी शिव जी की और दत्त गुरु जी की स्थापना करते हैं और मूर्ति लेके परिक्रमा करते हैं। উল্লেখ করেছিল পরিক্রমা করব আর সন্ধ্যা ভাগত সেয়া দেখবলে পাওয়া হয় আর সুন্দর এক দৃশ্যাঙ্কানী দেখবলে পাওয়া হয়েছে। এইবার অম্বুবাসী মেলার অন্যতম আকর্ষণ ভবানী মাতা, আমি তখন যে কারণ দেখব গেছে যে শক্তিপীঠ নীলাচলের মা কামাখ্যা ধামত আসলে এই মহা অম্বুবাসীর প্রথম যিনের পরাই আসলে এই কার্যসূচী সময় আরম্ভ হয় আর সকলে অধীর অপেক্ষার বাদ চাই থাকে। মা ইস সাম টাইম কে লিয়ে সব বাবা ইস টাইম পর রুকেনা চাহতা হ্যাঁ। मैं आज से ये कहना चाहती हूँ जितने आपके बिखरी हुई माला के मोती हैं सब एक हो जाओ। सत्य सनातन की जीत करनी तो हर परंपरा को एक होना पड़ेगा, एकजुट होना पड़ेगा। जगह जगह बिखरने से कोई फायदा नहीं, हर परंपरा की नियम है, रीति है, रिवाज है और हर एक गद्दी का मालिक है। आप काला कपड़ा पहन के अघोरी बन जाते हो सिर्फ कमाने खाने के लिए, ये नहीं होना चाहिए। आप लाल कपड़ा पहन के तांत्रिक बन जाओ सिर्फ कमाने खाने, धर्म के लिए कुछ करो, अपने गुरु के लिए कुछ करो। एकजुट होने का समय है, हर प्रथा एकजुट होगी जब ही सत्य सनातन की जीत होगी, नहीं तो मेले में आओ घूमो फिर चले जाओ, इसका क्या है। वर्षों से होता है और आगे भी होता ही रहेगा, लेकिन जब तक सत्य सनातन की विजय होनी है तो सारी प्रथाओं को एक और एक साथ होकर चलना है, तो जब ही सत्य सनातन की जीत है। बाकी ये जब भी संस्कृति है, नहीं तो एक फेस्टिवल है, आओ जी साल में एक बार खाओ कमाओ घूमो फिरो, दो पैसा खर्च करके गृहस्थ भी चला जाता है, बाबा भी चला जाता है और जगह जगह जो कहते हैं ना पान का सब खोखा लगाने वाले बाबा, वो भी खमा खा के चले जाते हैं। लेकिन सनातन के लिए, धर्म के लिए, संस्कृति के लिए कर क्या रहे, सिर्फ कमाने के लिए कुछ भी बन जाओ। अरे संस्कृति के लिए बनना है, समाज के लिए बनना है, आप लोगों को भी अच्छे कैमरा मैन अच्छे रिपोर्टर बनना है तो सत्य की ताकत आपके जवान में नहीं आपके हाथ में होनी चाहिए। आप जब तक सत्य का सामना नहीं करोगे जब तक कहीं कामयाब नहीं, तो रोटी खाओ कमाई जाओ खाई जाओ, जानवर भी खा रहा आप भी खाओ, लेकिन भविष्य में अपने संविधान और स्वाभिमान की लड़ाई सबको एक मिलकर लड़नी पड़ेगी, क्योंकि तो भारत कोई एक का नहीं हम सबका है, संविधान कोई एक का नहीं हम सबका है, संस्कृति सबकी एक की नहीं हम सबकी है, तो सबको ही बचानी पड़ेगी। जय श्री। इस समय देखा है जो समाज के लिए बहुत सारे अनियम अनीति हो चुका है, अभी पॉलिटिकली सोशली इकोनॉमी के लिए बहुत सारे ऐसा प्रॉब्लम है, तो हमने पढ़ाई के साथ साथ पढ़ाई तो करी, कमाई नहीं बढ़ाई लेकिन जरूरतें बढ़ा ली। हमने घर दो कमरे की जो थी 20-20 कमरों के घर बना ली, रहने वाले दो, तुमने जब जरूरतें बढ़ाई तो प्रकृति को तो नुकसान पहुंचाया है। कमाई बढ़ाओ जरूरतें बढ़ाओ, लेकिन सुविधाएं भी बनाने से पहले प्रकृति को कितना नुकसान का है उसका 10% भी आप देना चालू कर दोगे ना, प्रकृति बहुत अच्छी है, आप 10 दोगे वो 110 तुमको करके दे देगी। प्रकृति का बिगाड़ा हमने ना तो सुधारना भी हमको ही पड़ेगा, नहीं तो प्रकृति 2 मिनट में कोरोना जैसे अपना चेहरा दिखाएगी, भूकंप जैसे अपनी बात दिखाएगी और तुम्हारी बड़ी से बड़ी बिल्डिंग 2 मिनट में जमीन में मिला देगी, क्यों प्रकृति से आप खेल रहे हो।
प्रकृति आपसे खेलने लगी ना तो आपका वंश भी नहीं बचेगा, सब ताय भी नहीं बचेगा, देश भी नहीं बचेगा। इसलिए प्रकृति पहले बचाओ, यही बहुत जरूरी है। वो आप लोगों को करना है, हम लोगों को करना है, आने वालों को करना है, ये सबको करना है। बिना करे नहीं मिलेगा कुछ भी। मैं कह दूंगी हो जाएगा और आपने कह के दिखा दी तो हो जाएगा, नहीं, सुनना भी है और करना भी है, जब ये देश बदलेगा। धन्यवाद জনাইছো আৰু তেখেতৰ সুন্দৰ এটা মেছেজ এই মুহূৰ্তত প্ৰদান কৰিছে। ইয়াৰ পৰা যে প্ৰকৃতিৰ ভাৰসাম্য অটুট ৰাখিব লাগিব আৰু প্ৰকৃতিৰ কাৰণে আচলতে যিখিনি প্ৰতিজন মানৱৰ যিখিনি কৰণীয় সেইখিনি কৰিবৰ কথা উল্লেখ কৰা হৈছে। গতিকে স্বাভাৱিকতে ক'ব পাৰি যে এই শক্তিপীঠ কামাখ্যা নামৰ এক মহামিলন তীৰ্থভূমিত এই মুহূৰ্ত পৰিণত হৈছে। দেশী বিদেশী সাধু সন্ন্যাসীসকল তেখেতসকলে উপস্থিত হৈছেহি, তেখেতসকলে জপ তপ ধ্যান কৰিছে। তেখেতে একমাত্ৰ বিশ্ব শান্তি অটুট ৰখাৰ উদ্দেশ্যে ইয়াত আৰম্ভ হৈছে এই ধৰণৰ ইয়াত তপসমূহ। গতিকে স্বাভাৱিকতে ক'ব পাৰি সকলোৱে উৎকণ্ঠিত ৰৈ থকা এই বিশেষ মুহূৰ্ত, বিশেষ সময়খিনি, আৰু এই সময়খিনিতে দেখিবলৈ পোৱা গৈছে তেখেতসকলে দি গৈছে দুই এটা, তেখেতসকলে বাৰ্তা দিছে এই মুহূৰ্তত, তেখেতসকলে বিভিন্ন ধৰণৰ মেছেজ এই মুহূৰ্তত প্ৰেৰণ কৰিছে এই স্থানৰ পৰা, যাতে বিশ্ব শান্তিৰ উদ্দেশ্যে যিখিনি আচলতে প্ৰকৃতিৰ বা যিখিনি আছে অনিয়ম অনীতি আছে সেইখিনিত যাতে ইয়াত ক'ৰবাত নহয় ক'ৰবাত সুধাৰণতা হয়। গতিকে দেখিব পোৱা গৈছে আমি পুনৰবাৰ সেইসকল সাধু সন্ন্যাসীৰ ওচৰলৈ যাম, আমি তেখেতসকলৰ দৃশ্যাংশ এই মুহূৰ্তত দেখিবলৈ চেষ্টা কৰিছোঁ, কাৰণ সকলোৱে এই মুহূৰ্তত শক্তিপীঠ নীলাচলৰ মা কামাখ্যা ধামত তেখেতসকলে এই মুহূৰ্তত ব্যস্ত আছে। একমাত্ৰ তেখেতসকলে আৰাধনা কৰিছে নিজৰ যিখিনি তেখেতসকলৰ অলৌকিক শক্তি সাধন কৰাৰ কাৰণে এক আধ্যাত্মিক পৰিৱেশৰ মাজত বিৰাজ কৰা দেখিবলৈ পোৱা গৈছে। আৰু তেখেতসকল আমি কথাবলৈ চেষ্টা কৰিছোঁ, বাবা আজ পহলা দিন হে অম্বুবাচী মেলা আৰু আদমী বহুত সাৰে হে আপকে ভি হে আজ মেলা অম্বাবাচী কে লাখ লাখ কৰোড় কৰোড় সমস্ত ভাৰত নিবাসীয় কো লাখ লাখ কৰোড় কৰোড় বধাই ও মই তো এ চাহুঙ্গা জো ভি নহি আয়ে আপনা মিডিয়া কে মাধ্যম সে আপনা দর্শন কৰ সকতে হে, साधुओं का दर्शन कर सकते हैं, पर लाइव जरूर देखें। पर ये माँ कामाख्या का दर्शन सबको नहीं होता है, जो दुर्भाग्य होता है उसी का होता है। সমাজৰ মংগল কামনা কৰিছে, দেশৰ মংগল কামনা কৰিছে কামাখ্যা ধামৰ বাকৰিত উপস্থিত হৈ, আৰু শক্তি প্ৰাপ্তিৰ কামনাৰে তপ জপ ধ্যানত এই মুহূৰ্তত ব্যস্ত হৈছে। আৰু এইসকল অলৌকিক বাবাৰ বিভিন্ন ধৰণৰ ভাৱ ভংগীমায় সকলোৰে দৃষ্টি আকৰ্ষণ কৰা পৰিলক্ষিত হৈছে। এক প্ৰকাৰ ভক্তি ৰসত এতিয়া গদ গদ শক্তি কামাখ্যা ধাম বলেন। এই মুহূৰ্তত কিছু সময়ৰ বাবে আমি বিদায় জনাম, আপোনাক পৰৱৰ্তী সময়ত পুনৰ সংযুক্ত হ'ম। The morning show.